एक मामूली खांसी और एक सिरप, लेकिन वही सिरप बना जहर। हाल ही में मध्य प्रदेश में 22 से ज्यादा बच्चों की मौत हुई क्योंकि कुछ कफ सिरप में पाया गया ज्यादा मात्रा में डायथिलीन ग्लाइकॉल, एक जहरीला केमिकल जो किडनी फेल कर देता है। सरकार ने अब कोल्ड्रिफ, रेस्पाई फ्रेश टीआर और रिलाइफ जैसे सिरप को टॉक्सिक घोषित कर दिया है और देश भर में जांच शुरू हो चुकी है। सोचिए, वो दवा जो इलाज के लिए बनी थी वही कई मासूमों की जान ले गई। तो अगली बार दवा खरीदते वक्त ब्रांड, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट के साथ डायथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा जरूर देखें, क्योंकि दवा भरोसे से दी जाती है, लेकिन भरोसा तभी सही है जब जागरूकता साथ हो। लाइक करें, शेयर करें, ताकि हर माता पिता अपने बच्चों को सुरक्षित रख सके।